सर मॉक्स देने से पहले या मॉक्स लिखने के बाद भी आई थिंक काफ़ी सारे बच्चे बहुत एंग्शियस रहते हैं। जी। तो इस मॉक एंजाइटी को मॉक मास्टरी में कोई भी कैट एस्पिरेंट कैसे टर्न कर सकता है? ओके। अगर आपको टेस्ट देने से डर लगता है हम्म, तो डोंट अज्यूम इट एज अ टेस्ट। हम्म, आप एक्सपेक्टेशन के साथ जाओगे कि आई हैव टू स्कोर सो एंड सो मार्क्स, तो आपको डर लगेगा। हम्म, जस्ट ट्रीटेड लाइक दिस इज अनदर प्रैक्टिस एक्सरसाइज आई एम हम्म, सॉल्विंग। लेट्स सी हाउ मेनी क्वेश्चंस आई कैन डू। हम्म, So assume your four mock tests, initial four mock tests, to be your diagnostic test. You think I am preparing my body to sit, I am हम्म, keeping my brain to clock in particular questions, भाई टाइम का आइडिया लग जाएगा वैसे। तो ये सारी चीज़ें सोच के चार डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं, हम्म, उनको नाम ही मन में सोचे, दिमाग को फीड करें कि डायग्नोस्टिक टेस्ट है। हम्म, जब चार आप करके निपटेंगे तो you will fall in love with writing mocks. So anxiety can be turned into mastery that in that way. ओके।